अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है आप सबका? खैरियत से होंगे। आ चुके हम अपने सेटअप पर और यहाँ पे जो कि हम अपने कबूतरों को भी दाना डालने लगे हैं। ये हमारे कबूतर हैं। ये बाकी सब पिजन भी आ चुके हैं और यहाँ पे हम अपने मुर्गी के बच्चों को डालने लगे हैं। ये हमने अपनी मुर्गी से अलग कर दिए हैं। ये एक बहुत छोटा रह गया। ये हमारे मुर्गी के बच्चे हैं और ये थी आज की वीडियो। अगर अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर कर देना।